ଅଛି ଭାଇ ଅନେକ ଗଣ୍ଠି ରସରେ ଭିଜିଲେ ଭାବରେ ମଜିଲେ ସେ ଗଣ୍ଠି ଜୀବ ତ ଫିଟି ଚାଲ ଶୁଣିବା ପୁରାଣ ଗଣ୍ଠି ଆସ ଶୁଣିବା ପୁରାଣ ଗଣ୍ଠି ଆର୍ଯ୍ୟବର୍ତ୍ତ ଭାରତବର୍ଷର ସମସ୍ତ ଦିନ ଦେବତା ଆପଣ ଯାଆନ୍ତୁ କାଶୀ ଯାଆନ୍ତୁ ବାରାଣସୀ ଯାଆନ୍ତୁ ଆପଣ ଦ୍ୱାରକା ଯାଆନ୍ତୁ ମଥୁରା ଯାଆନ୍ତୁ ଯେତେ ତୀର୍ଥସ୍ଥାନ ଯାଆନ୍ତୁ ସବୁ ଦିଅଁ ଦେବତା ଧାତୁରେ ତିଆରି କିଏ ସୁନାରେ ତିଆରି କିଏ ରୂପାରେ ତିଆରି କିଏ ପିତ୍ତଳରେ ତିଆରି କିଏ ପଥରରେ ତିଆରି କିନ୍ତୁ ଆମ ଜଗନ୍ନାଥ ଆମ ଦିଅଁ ଆମ ଓଡ଼ିଆ ଦିଅଁ ଜଗନ୍ନାଥ କେଉଁଥିରେ ତିଆରି ଆଜ୍ଞା ଦାରୁ ଦାରୁ ଅର୍ଥ ହେଉଛି କାଠ ଗୋଟାଏ କାଠ ଗଣ୍ଡିକୁ ଚିତ୍ରେଇକି ନାଲି ନେଳି କଳା ବିଚିତ୍ର ଚିତ୍ର କରିକିରି ଆମେ ନୀଳାଚଳ ଧାମରେ ବସେଇକି ପୂଜା କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ରାତି ପାହିଲେ ତାରି ପାଦ ତଳେ ମୁଣ୍ଡିଆ ମାରୁଛନ୍ତି ଜୀବନର ହାନି ଲାଭ ଦୁଃଖ ସୁଖକୁ ତାରି ପାଦ ତଳେ ସମର୍ପଣ କରିଦେଉଛନ୍ତି ରଖେ ହରିତୁ ମାରେ ତ କିଏ ମାରେ ହରିତୁ ରଖେବା କିଏ ଆଜ୍ଞା ସେଇ ଜଗନ୍ନାଥ ଦାରୁ ବ୍ରହ୍ମ କାହିଁକି ସ୍କନ୍ଦ ପୁରାଣ କୁହନ୍ତି ଦାରୁ ବ୍ରହ୍ମ ଜଗନ୍ନାଥ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରେ ଶ୍ରୀ ନୀଳାଚଳେ କ୍ଷୀରାଣ୍ଡବତୀରେ ବିରାଜତେ କ୍ଷୀରାଣ୍ଡବତୀର ସମୁଦ୍ର କ୍ଷୀର ସମୁଦ୍ରର ତଟବର୍ତ୍ତୀ ଅଞ୍ଚଳରେ ନୀଳାଚଳ ପର୍ବତ ଉପରେ ମୋ କାଳିଆ ଶାନ୍ତ ବଡ଼ ଦୌଡ଼ରେ ରତ୍ନବେଦୀରେ ବସିଛନ୍ତି ଆଜ୍ଞା ଆହା କି ଅପୂର୍ବ ରୂପ ତାଙ୍କର ସେ ରୂପକୁ ବର୍ଣ୍ଣନା କିଏ ବା କରିପାରିବ ଆସନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ପଦ ଗାଇବା କାହିଁକି ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଭାବର ଠାକୁର ଭକ୍ତ ପାଇଁ ତାଙ୍କ ଆଖିରୁ ଲୁହ ଝରେ ମହିମଣ୍ଡଳରେ ନାହିଁ ଏମିତି ଦିଅ ଭକ୍ତ ଲାଗି ଯାଖିରୁ ଝରଇ ଲୁହ ସଦା ଝରଇ ଲୁହ ମହିମଣ୍ଡଳରେ ନାହିଁ ଏମିତି ଦିଅ ଭକ୍ତ ଲାଗି ଯାଖିରୁ ଝରଇ ଲୁହ ସଦା ଝରଇ ଲୁହ ବିଦୁରର ଶାଗ ଭଜା ଯା ପାଇଁ ସୁଆଦ ସବରି ଅଇଁଠା ଖାଇ ଯାର ମନ ବୋଧ ବିଦୁରର ଶାଗ ଭଜା ଯା ପାଇଁ ସୁଆଦ ସବରି ଅଇଁଠା ଜଗନ୍ନାଥ ଯାର ମନ ବୋଧ ଭକତ ଡାକକୁ ଚାହିଁ ବସିଥାଏ ରତ୍ନ ସିଂହା ସନ ବଡ଼ ତା ପାଇଁ ନୁହ ଭକ୍ତ ଲାଗି ଯାଖିରୁ ଝରଇ ଲୁହ ସଦା ଝରଇ ଲୁହ ସଦା ଝରଇ ଲୁହ ତତ୍ରସ୍ତେ ଭାରତ ବର୍ଷେ ଦକ୍ଷିଣେ ଦଧି ସଂସ୍ଥିତେ ଉଡ୍ର ଦେଶ ଇତି ଖ୍ୟାତ ସ୍ୱର୍ଗ ମୋକ୍ଷ ପ୍ରଦାୟକ ଏ ନୀଳାଚଳ କ୍ଷେତ୍ର ପରମ ପାବନ ଧାମ ମହାପ୍ରଭୁ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ସେଠାରେ ବିରାଜମାନ କରିଛନ୍ତି ତେଣୁ ସେଇ ପରମ ପାବନ କ୍ଷେତ୍ରର ମହିମା କିଏ କହିବ ଏବଂ ସେଇ କ୍ଷେତ୍ର ଅଧୀଶ୍ୱର ମୋ କାଳିଆ ଶାନ୍ତ ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ ଆଜ୍ଞା ଇଏ ସଂସ୍କୃତିଠୁ ବଡ଼ ସଂସ୍କୃତି ସଂସାରରେ କିଛି ନାହିଁ ଖାଲି ସଂସ୍କୃତି ବଡ଼ ନୁହଁ ଯିଏ ବକୁ ଅଗ୍ରାଧିକାର ଦେଇଛି ଜୀବନରେ ସିଏ ବଡ଼ ହେଇଛି ପଚରାଗଲା କବି ସମ୍ରାଟ ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜଙ୍କୁ ହଁ ସମ୍ରାଟେ ତମେ ସମ୍ରାଟ ହେଲ କିପରି କ'ଣ ରାଜବଂଶରେ ଜନ୍ମ ହେଇଛ ବୋଲି ଭଞ୍ଜ କହିଲେ ନାହିଁ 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 ମୁଁ ରାଜବଂଶରେ ଜନ୍ମ ହେଇଛି ବୋଲି କବି ସମ୍ରାଟ ହେଇନାହିଁ ମୁଁ ବ ଅନୁପ୍ରାସରେ ରଚନା କଲି ବୈଦେହିଶ ବିଳାସ ତେଣୁ ମୁଁ ହେଲି କବି ସମ୍ରାଟ ପଚରାଗଲା ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାମନ୍ତ ସିଂହାରଙ୍କୁ ଓ ସାନ୍ତେ ତ
तुम विदग्ध कवि हेल केमी कौन सामंत वंश जन्म हो बोली अभिमन्यु हाथ जोड़ीदे कह ना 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 मुझ सामंत वंश जन्म हो विदग्ध कवि होना मु राधाकृष्ण प्राकृत प्रेम कहानी को विदग्ध चिंतामणि काव्य वर्णना करी मुझे विदग्ध कवि बु जीअग्राधिकार दे जीवन से बड़ कारण सी हूँ बड़ ठाकुर देउल बड़ सिंहार बड़ भोग बड़ नेत बड़ दांड बड़ सिंहार बड़ पंडा बड़ सब बड़ ना से बड़ ठाकुर नीलाचलिया शांत नीलाचल जो धाम नाम हूँ नीलाचल धाम जहाँ नाम हूँ स्वयं जगन्नाथ नाई ये उत्कल माटी हूँ धन्य आज्ञा ये माटी रे जी जन्म नहीं से मध्य धन्य धन्यास्ते विबुद्धा प्रख्या जी बस्यंतु उत्कले नराहा हे विद्वान मंडली आपण माने ज्ञानी आपण माने जगन्नाथ संस्कृति को राति पाहिले पढ़ुंट जानुंट मु गोटाए दिनहीन अकिंचन कौन जानी कथा आपण मानक कह आज्ञा जहाँ महिमा अवर्णनीय वर्णना करार धृष्टता करुचे आज्ञा जहाँ महिमा अनिर्वचनीय वचन रे कहवापी प्रयास करुची जहाँ महिमा अव्यक्त वक्तव्य कहवापी साहस बांधि धृष्टता मार्जन करे दर्शक बंधु से नीलाचलिया शांत जगन्नाथ दारू कहीं सुना रूपर कौन यापारे तर जो रत्न भंडार अच्छी ना सरकार तो एपर्तंत खोलू ना खोलिले भितरे महण महण सुना अच्छी आपण मन पर देखुवे महाप्रभु जगन्नाथ जो सुना बेश हो महण महण सुनार स्थायी हो जाऊँ विग्रहटा कौन सुनार यापारे था कि ना आज्ञा महाप्रभु स्वयं निजे इच्छा करी से दारु विग्रह रूप से नीलाचल क्षेत्र में पूजा पाती आपण मैने ये अतीतर किंवदंती जगन्नाथ संस्कृति इतिहास संपर्क भल भाव जानी दर्शक बंधु से नीलाचलिया शांत विषय आज आलोचना करवा पर से दारु ब्रह्म कहीं गोटाए लिंब दारु रे कहीं विग्रह निर्माण करागला आज्ञा निश्चित भाव यह पुराण रे एक रहस्यावृत कथा ये तो पुराण गंठी आम कार्यक्रम गोटाए लिंब दारु रे विग्रह निर्माण करा कारण कौन आ जगन्नाथ संस्कृति तार इतिहास कौन के संस्कृति आरंभ है कौन कलिजुगर ना आज्ञा ये संस्कृति सत्य युगर आरंभ ही कलिजुग पर्यंत व्यापी सत्य युगरे महाप्रभु हेले बामन अवतार अदिति माँ गर्भरु कश्यप ऋषि औरसरु जो पुआ जन्म हेले से हेले बावन आंगुल विशिष्ट बामन नारायण जयदेव पवित्र गीत गोविंद छलयसी विक्रमणे बड़ी अद्भुत बमक छलयसी विक्रमणे बड़ी अद्भुत बमक पदन खनीर जन तन पावन केशव धृत बामन रूप जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे तेणु से ही बामन नारायण बलिद्वार भिक्षा मागिबा जाई पहुंची गले सबु जुगरे भगवान आसंती पापी मान को विनाश करने किंतु सत्य युगरे बामन आसी बड़ी को विनाश करज्ञा बड़ीर गर्व को गंजन कर भागवत कहते गर्व गंजन बाना हरि बोले गर्व न सहती कहारी आज्ञा बड़ीर गर्व को गंजन करने पहुँची गले बड़ी को त्रिपाद भूमि मागिले ये प्रसंग आपण मैंने जानते किंतु आमर कथा रोचे जेतेबेले बामन नारायण निजर नाभिमंडल तृतीय पाद को महाशून्य को विस्तार करदे महाशून्य ब्रह्मा कहले अहोभाग्य मम
हे प्रभु जुग जुग धरी जहाँ को अपेक्षा करी आज से सौभाग्य मोर मिलगला अनेक दिन पवित्र गंगा को कमंडलू सैतिक रखी थे ब्रह्मा कहले आज निश्चित भाव प्रभु पाद टिके धोईदेवी पाद दोक टिके पाइदेवी तेणु यही कथा चिंता करी से दिन ब्रह्मा कले कौन सरला महाभारत पदटा आज्ञा गाऊ अनेक काल रु गंगा कमंडले संची ढालिला तब चरण हर से बिरंची राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद प्रभु तो मायाधर जानिपारे ब्रह्मांकर मन कथा कहले ओ ब्रह्माजी कौन कौन भल मु महाशून्य पादटा को मेले देछु बोली तुम्हें पादोदक पाइदेव नाई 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 ताब ना तेणु मायाधर कले कौन है पाद को नंटे मंदा किनी जाए बही तुषार कणिका प्राय नख कणे रही राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद मायाधर चिंतामणि निजर माया बल रे चौराशी काठी गभीर गंगा जल को आज्ञा निज पादर वृद्धांगुष्टि लुचेक रखिदेले ना पाद दोक गड़ा ना ब्रह्मा पान करें से तो ब्रह्मा अभिशाप देते पादर सरागत हाँपी मुझू को जाऊनि कथाटा आज्ञा आपण मान निकटे दारू हेले कहीं से कथा आलोचना रखीचु दर्शक बंधु ब्रह्मा को मनरे टिके कूप है कहले हई हे प्रभु एत दिन अभिलाष मोर पूरण हो पारा ना मत निराश कल हौ प्रभु मु अभिशाप दौची से पादरे तुम सरागत हेब मोहठारे एडे माया कलु कमन रे काले नारा चेक पड़ु ए तोर पाद रे राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद तेणु सत्य जुगर ब्रह्मा हेले द्वापर जुगर जरा सराघात कला कृष्ण टली पड़े ये प्रसंग आपण मैंने जानी सब कथा शुणी किंतु जेतबेले कृष्ण टली पड़े जरा को कहले हे जरा मोर प्राण ठू अधिक होती मोर पांडव माने टिके जाना पांडव को टिके संवादटा दे दे पांडव मानक हाथ में मोर दाह संस्कार कार्य होटा मोर शेष अभिलाष तेणु जारा जा पांडव मानक संवाद देला पांडव पांच भाई युधिष्ठिर भीम अर्जुन नकुल सहदेव समस्ते आसी पहुँचीगले भगवान कृष्ण निकट में मुंड पिटी कांदिले हे सखा हे कृष्ण आमको बेसहारा करी तुम जाऊछ कुआडे कृष्ण कहले हे सखा कहीं मन उणा करुछ मोर लीलाखेला तो सरीगला मुझे संसार विदा नेबार बेला हो गला हे सखा मोर शेष इच्छाटी पूरण करिवो ना कौन कहना ना ये प्राणवायु पिंडर चलीगला परे मोर मोर शरीर को हे अर्जुन सखा किरीट धनंजय तमें निज हाथ में जुईरे लदिव एवं निजे अग्नि संजोग करिवो तमरी हाथ में मु मुखाग्नि पाइबा को चाहे देखंतु आज्ञा भगवान कृष्ण अर्जुन को प्राण ठू अधिक भल पाती आज्ञा पुत्रवत सखा अर्जुन को से दिन यही दायित्व समर्पण करदे तेणु अर्जुन मध्य से दिन चिता प्रस्तुत करी भगवान कर से पार्थिव शरीर को जुईरे लदी दे महिमा तांकर तो अनंत अव्यक्त किए कह लीला तांकर इच्छा से ही तांकर इच्छा सब करती बा करती ना ना संत गोस्वामी पाद तुलसीदास कहना हरि अनंता हरि कथा अनंता कही सुनई हरई भव चिंता श्री राम जय राम जय जय राम तेणु से हरि होंगे अनंता तांकर कथा अनंता तेणु तांको कथा तांको गाथा तांको महिमा तांको इच्छा को किए बुझी पारिबो तेणु महाप्रभु भगवान कृष्ण
निज इच्छारे सेदिन अर्जुनों द्वारा दाह संस्कार करने इच्छा प्रकाश करते महाप्रभु भगवान कृष्ण नारायण को अंतिम इच्छा पूरण करने पांडव मैने पार्थिव शरीर को जुईरे लदी अग्नि संजोग करते विग्रह दारू रे तैयारी है कहीं एक कथा ना से दिन ब्रह्म नारायण कृष्ण पार्थिव शरीर को पांडव मैने जुईरे लदीदे एवं तृतीय पांडव अर्जुन निज हाथ में अग्नि संजोग कले चाहू चाहू जुईटा हुतु हुतु होकर जलला आज्ञा केत सात दिन सात राति भगवान कृष्ण नारायण हाथ पड़गला गोड़ पड़गला मुंड पड़गला आखि कान नाक सबकि भस्म होगला अग्नि किंतु पिंडटा अपोड़ा रहीगला आज्ञा पिंड को अग्नि भस्म कर पारे ना कारण से तो स्वयं विश्वा नाणा स्वयं अग्नि अग्नि को अग्निकण भस्म कर पार ना महाकाशर शून्यवाणी है अर्जुन को हे अर्जुन कहीं चेष्टा करुछ तमें कौन आंकु भस्म कर पार ना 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 ये पड़ा अपड़ा ब्रह्म तु ये सब दह नन कर धनंजय कड़ी चुगे पूजा पाई बेटी ही दे राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद राधे गोविंद जय श्री राधे गोविंद हे अर्जुन तमें से अपड़ा पिंड को महोदधि भसई दि ये द्वापर जीव कलीजुग आसव अवंती कटकर राजा इंद्रदुमन या दारु ब्रह्म रूप से नीलाचल धाम जगन्नाथ धाम दारु ब्रह्म रूप से प्रतिष्ठा करेंगे से दिन शून्यवाणी शुणी पांडव माने महाप्रभु कृष्ण से अपड़ा अस्थि ब्रह्म को महदधी भसईदे आज्ञा भासी चलला से ब्रह्म भासी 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 कालक्रमे दारू रे परिणत हो गला आज्ञा एवं से दारू ब्रह्म महदधी नील जलराशि भासी भासी आसी बांकी मुहाण रे लगिला ये इतिहास आपण मान समस्त को जना अवंती कटक राजा इंद्रदेवन परम भक्त महाप्रभु जगन्नाथ नहीं से बांकी मुहाण रु से दारू को उद्धार करी अनंत महाराणा द्वारा महाप्रभु जगन्नाथ विग्रह निर्माण करेले जहाँ थिला लिंब दारू से लिंब दारू रे से महाप्रभु जगन्नाथ विग्रह निर्माण ही आसुची कहीं क्यों जुगरु दर्शक बंधु तांकर महिमा अवर्णनीय किए वर्णना करिवो चंद्र को जब पचरा जीव हे चंद्र तुम्हें आकाशर विशालता केपर चंद्र कहीपर ना आज्ञा ढे को जब पचरा जीव सिंधुर गभीरता के सिंधुर विशालता केपर ढे केपर ना बार हाथ बाउंश को नहीं बैश हाथ कू जदि मापा को जी बार हाथ बाउंशटा सिना बुड़ीज कू मापकण आम पाइपर लुण को जदि पचरा जीव रे लुण तू तो समुद्र रु सृष्टि हो गलु गलु समुद्रर गभीरता मापी आसबू पारे आज्ञा नहीं ढे की जाने सिंधु गभीरता चंद्र की जाने नभ विशालता ढे की जाने सिंधु गभीरता चंद्र की जाने नभ विशालता राम गाई जा शिव न जानी ब्रह्म गाई जा शिव न जानी ब्रह्मा न पारे वेद तु भणी धन रे किए बली बसीमा धन रे किए बली बसीमा नर देहे के करीब करना धन रे किए कड़ी बसीमा धन रे किए बली बसीमा दर्शक बंधु आज प्रसंग थिला जगन्नाथ दारू ब्रह्म कहीं तेणु से पुराण गंठित आम खुलिलु
आपण मैंने निश्चित भाव जापारे कहीं महाप्रभु जगन्नाथ विग्रह दारू रे निर्मित हुए। दर्शक बंधु आज तो समय हो गला कार्यक्रम को ये विराम दौ आगामी अध्याय पुराण पृष्ठ रु आउ गोटे सुंदर मन छुआ प्रसंग आपण मानी नहीं पुणी भेट हे आजपाई विदाय दिंतु। समस्त को नमस्कार। जय जगन्नाथ।